रोमांटिक स्टोरी की सभा में। तो पहली रचना मैं होली पे लिखी थी, जो मैं सुनाऊँगा कि आज फिर होली आई और मैं बना रंग। आज फिर होली आई और मैं बना रंग। वो भी कोई ऐसा-वैसा रंग नहीं, वो रंग जो पैकेटों से निकाल कर हाथों पे मले गए और हल्कों से पानी से भिगोए गए। वो रंग जो पैकेटों से निकाल कर हथेली पर मले गए और हल्के से पानी से भिगोए गए। पर उन हथेलियों के बीच मैं तर ना हो पाया, मानो तेरा इश्क मुझ तक ना पहुँचा, मानो तेरा इश्क मुझ तक ना उन्हीं हथेलियों ने जब भाग कर तुझे ढूंढ कर तुझे पाकर तेरे सुर्ख गालों पे जो रंग लगाए, उन रंगों को अब कुंभ नहाने की जरूरत नहीं, वो रंग अमर हो गए। बाकी कुछ खुशनसीब रंग तेरी गर्दन और कंधे पर गिरे, वो पाप मुक्त हुए और सीधा स्वर्ग को प्राप्त हुए। और बाकी रंग कुछ तेरे कपड़ों पर गिरे, जो बाकी रंगों के साथ मिलकर जिन्होंने नया संसार में बना। मैं न पाप मुक्त हुआ, न अमर हुआ और न ही मुझे स्वर्ग प्राप्त हुआ और न ही मेरा मिलन हुआ दूसरे रंगों के साथ। मैं तो वो सूखा रंग था। जब ये हथेलियां तुम्हारे मुख के साथ प्रीति करने का रास्ता ढूंढ रही थी, तब मैं रास्ते में ही दम तोड़ रहा था। तब मैं रास्ते में ही दम तोड़ रहा था। मैं हवाओं के झोंकों में बिखर रहा था और मैं गिरता हुआ आया, गिर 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 पड़ा धरा पर, मानो तेरा इश्क ना पहुंचा मुझ पर। तब भी आशा मेरी मरी नहीं, तेरे पैर के तलवे के स्पर्श को तरसता रहा। सबने मुझे देखा भी, सबने मुझे छुआ भी, पर एक तेरी छुअन को मैं तरसता रहा। अंत में इस नश्वर मनुष्य की तरह मैं भी मिट्टी में मिल गया, मगर मैं फिर उठूंगा किसी फल फूल और पत्तियों में रंग बनकर। आज फिर होली आएगी और मैं फिर बनूंगा रंग। आज फिर होली आएगी और मैं फिर बनूंगा रंग। अगली रचना आजकल के आवाम पे लिखी है, तो सबका दिल टूटना और दिल जुड़ना बहुत ही आम बात हो गई है। तो उसी पर कुछ पंक्तियां लिखी थी कि इन भंवरों को भिनभिनाने के लिए गुलाब लगता है। इन भंवरों को भिनभिनाने के लिए गुलाब लगता है, जिसके बारे में तुम सोचते हो वो सामने आ जाए तो ख्वाब लगता है। जिसके बारे में तुम सोचते हो वो सामने आ जाए तो ख्वाब लगता है। एक तरफा इश्क हो या एक अधूरा इश्क, एक तरफा इश्क हो या एक अधूरा इश्क, पूरा करने के लिए एक जवाब लगता है। पूरा करने के लिए एक जवाब लगता है। वो पिघल गए इश्क के दो अल्फाजों में, वो पिघल गए इश्क के दो अल्फाजों में, जिनको पिघलाने के लिए आफताब लगता है। जिनको पिघलाने के लिए आफताब लगता है। चेहरे के पीछे चेहरा छुपाना कोई हुनर की बात नहीं। चेहरे के पीछे चेहरा छुपाना कोई हुनर की बात नहीं। उसके लिए तो बस एक नकाब लगता है। उसके लिए तो बस एक नकाब लगता है। कब तक कैद रहोगे उनके यादों के चुंगल में? कब तक कैद रहोगे उनके यादों के चुंगल में? आजाद होने के लिए बस एक इनकलाब लगता है। आजाद होने के लिए बस एक इनकलाब लगता है। दो पल दो अश्कों से तो ना भुलाए जाएंगे अब ये गम हमारे। दो पल दो अश्कों से तो ना भुलाए जाएंगे ये गम हमारे। इन गमों को भुलाने के लिए अब अश्कों का सैलाब लगता है। इन गमों को भुलाने के लिए अश्कों का सैलाब। दिल टूटना फिर कहीं जुड़कर फिर टूटना। दिल टूटना फिर कहीं जुड़कर फिर टूटना। यारो ये सिलसिला बहुत खराब लगता है। यारो ये सिलसिला बहुत अगली रचना मैंने पहलगाम हादसे में लिखी थी, लेकिन तब मैंने मदर्स डे के बारे में नहीं सोचा था। तब मैंने उन माओं के बारे में सोचा था जो उस हादसे से इम्पैक्ट हुई हों। और वैसे कई हादसे हो चुके हैं, जैसे कारगिल वॉर हो चुका है या दिल्ली हादसा या मुंबई ब्लास्ट। इसमें हम हमेशा सोचते हैं कि जंग हो जाए या फिर किसी तरह बदला पूरा हो जाए, लेकिन ये नहीं सोचते कि उस परिवार या फिर उन माँओं पे क्या बीतती होगी जो इनसे पीड़ित हैं। तो इन्हीं पर 10 लाइनें लिखी थी कि बदला पूरा हो जाएगा दिल का मलाल भी। बदला पूरा हो जाएगा दिल का पूरा हो जाएगा दिल का मलाल भी। मगर जाकर उन माँओं से पूछो, कैसे ला पाओगे उनके घर का लाल, उनके घर का।
चीखना चिल्लाना अभी और है, चर्चा करना और भी। चीखना चिल्लाना अभी और है, चर्चा करना और भी। कभी जब उतरोगे जंगे मैदान में, तब माँ से करना सवाल भी, तब माँ से करना सवाल भी। क्या सवाल करेंगे? कि दुर्घटनाएं बहुत हो चुकी, मुंबई दिल्ली पुलवामा हो या पहलगाम भी। दुर्घटनाएं बहुत हो चुकी, मुंबई दिल्ली पुलवामा हो या पहलगाम भी। कुछ और पल ठहर लो थोड़ा, भूल जाएंगे सब, वो माए वो लाल, वो माए वो लाल। कहने को अभी और है, लिखने को है और भी। कहने को अभी और है, लिखने को है और भी। कभी सब सो कब कभी जब सोचो उन माँओं के बारे में, तो दिल से करना सलाम भी, दिल से करना सलाम भी। कभी समय मिले तो कभी समय मिले तो करता हूँ एक दरख्वास्त भी। क्या दरख्वास्त करता हूँ? कि जंग से पहले जंग मत करना, जंग से पहले जंग मत करना, और जंग की लौ को बुझा देना, जो अक्सर जलती रहती है जंग के बाद भी। जंग की लौ को बुझा देना, जो अक्सर जलती रहती है जंग के बाद। अलविदा लेता हूँ अब, और देता हूँ कविता को पूर्ण विराम भी। धन्यवाद।